अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज काफ़ी टाइम हो गया सी 2 हफ्ते हो गए कोई वीडियो कौन सी अपलोड हुई। आज फिर मैं आया चलो आप भी कोई खाना पीने ना कोई बंदोबस्त करा तो तुसां नाल भी कोई वीडियो शेयर करा। तो आज जो प्रोग्राम बनता वो है लेडीपूल रोड पर एक रेस्टोरेंट है, स्टेक हाउस है टोरोस, उत्थे जुले फिर उत्थे जिला जुली उसने फूड ना रिव्यू देसा। होपली तुसां की वीडियो पसंद ऐसी हूँ चलो जुले उठे। आज मैं एक बार फिर आई गया लेडीपूल रोड पर। ये जो हमारे पीछे से रेस्टोरेंट नजर आई रहा टोरोस स्टेक हाउस है। इसकी स्टेक हाउस इस तो पहले मैं ट्राई नहीं किया, आज जुले इसने अंदर इतना ट्राई करने बुझ काफी होना। अज अस मैं थोड़ा अर्ली आया वहाँ, अज मगरब तो पहले ना टाइम है काफी बंदे लगने अंदर है, लेकिन अंदर जिस फिर पता लग सी फिर फूड रिव्यू देसा मुकम्मल रिव्यू हो सी। इंशाल्लाह से वीडियो पसंद ऐसी पसंद आई ने लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिए। ये ओवरऑल जी इसकी सिचुएशन है, रखी सकते उसमें कितने बंदे अंदर है, काफी बिजी है जनरली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आया फूड रिव्यू ते आया यहाँ टोरो स्टेक हाउस जो लेडीपूल रोड पर है बर्मिंघम। लेडीपूल रोड जिस तुम्हें पता है फूड ना हब है, इतना बड़े लोग दूरों दूरों अच्छे। ये जरा जगह है टोरोस ये भी काफ़ी बिजी है। आज अस अर्ली आई गया तो थोड़े जे है स्पेस, वरना अदरवाइज काफ़ी बिजी है। तो फूड जरा मैं तकिया इसने मैं इतना चूँकि स्टेक हाउस में इतना ज़्यादा बड़ा फैन था ना, लेकिन मैं आज मैं आख्या चलो ये भी ट्राई करके काफ़ी टाइम तो वीडियो को नहीं सी कोई बनती भी। तो जो चीज़ा मैं पसंद कीतियां वा फॉर आज ऑर्डर करसा उसने जो हाफ ऑफ द चिकन विद 2 रेगुलर साइड्स, एक नाल होसी चिप्स तो दूसरी होसी जी ना स्पाइसी राइस। एक ये मील होसी दूसरी होसी लैम स्टेक, इसने भी लैम स्टेक भी होसी नाल 2 जी 2 इसने साइड्स होसून, एक साइड होसी नॉर्मल चिप्स एंड नाल इसने करसा बटरी मैश पोटैटोज। होपली फूड नाइस होसी, इसना जो रिव्यू तक है बड़े नाइस हो। इसने नाल ही जो ड्रिंक है ना वो ड्रिंक करसा एक ब्लू लगून मजीटो एंड नाल जड़ा ना एक डाइट कोक करके सा। अगर तुम हमारे चैनल पर नवे हो तो इसकी लाइक तो सब्सक्राइब तो शेयर जरूर कर सो। कमेंट चीज़ दसिया तुम्हें क्या जा रिव्यू लगा। अगर और कोई रेस्टोरेंट थोड़े जहनी है या जिसकी मैं कवर करना चाहिए वो दसो। बर्मिंघम या इसने करीब करीब है तो इंशाल्लाह कोशिश करसा जिला टाइम लगा उसकी भी कवर करसा तो फिर सोना शेयर करसा। लो जी ड्रिंक्स तो आई गए ब्लू लगून मजीटो, टेस्ट करने फिर दसने जबरदस्त वेरी नाइस। हाँ जी पहला ऑर्डर तो आई गया चिकन सो तक सकने चिकन लेग, चिकन ब्रेस्ट, राइस एंड चिप्स उन्हें ट्राई करने माशाल्लाह लगा नाइस। पहले हल भजा बड़ा टेंडर सी सॉफ्ट सी ले गया मीट मालूम तकने। हाँ ऑर्डर तक किया सी रियली स्पाइसी। फर्स्ट इंप्रेशन इज रियली नाइस, बाकी उनकी फूड ऐसी जिला सारा खासा फिर उस बाद रिव्यू देसा। चलो हूँ वेट करने पे दूसरा जो ऑर्डर सी उसना वो अच्छी रहा तो फिर उसने वीडियो बनाई तो फिर फूड स्टार्ट करने। चिकन तो नाइस एंड वार्म है और चिप्स नहीं थोड़े ठंडे हुए। चावल प्लेन है। चलो जी दूसरा ऑर्डर भी आ गया लैम स्टेक, लैम चिप्स एंड मश पोटैटो। इसके टेस्ट करने लगना तो बड़ा सॉफ्ट है, सॉफ्ट है पर भजना नहीं पिया मार। चलो इसके टेस्ट करने चटनी भी है नाल, चटनी लानी है।
ठीक है जी, एवरेज है। पोटैटो भी चेक, पोटैटो चेक करने हैं। रियली हॉट, ये ठीक है, नाइस एंड हॉट है। ये जरा चावल का चिप्स जरा ठंडे सुन पहले सुन, पर अजय थोड़ा खासा और बाकी फिर जरा बाद एंड पर जरा ना डिटेल नाल या एंड पर जरा फाइनल जरा रिव्यू उसी वो देने हैं। ठीक है, इसलिए खाई कि ठंडा ना हो गया, इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद फिर मिलने हैं। अच्छा हूँ तकरीबन हाफ वे आसा तो तक ही सकने हो। ये मेरा ख्याल है 2 ट्रे थे या 2 प्लेटा दे टेबल निका आ ईजी मूविंग नहीं होनी पी। ये सैकेंड जो आया सी लैम्ब चिप्स एंड मैश पोटैटो, ये तो सही गर्म सी, लेकिन जो पहला सारा ऑर्डर आया सी जिसमें सी चिकन एंड राइस एंड चिप्स, वो चिप्स एंड राइस थोड़े कोर्स वो बासा उन्हें कंप्लेन कर सा फूड और ठीक है। I would say 6 out of 10। खाना माशाअल्लाह जी खाई उड़िया, खत्म करी उड़िया असा जरा सारा ऑर्डर असा किया सी। फूड नाइस सी, रिव्यू भी दे रही हैं, लेकिन पेट फिर भी अजय खाली है। असा जी चाहे रोटी ना खाएं, चाहे पेट पार नहीं होना, दिल करना कि रोटी भी खाधी जाए, इतू तो ना खान के लगना कार जी तो खानी पेसी रोटी तो बगैर मजा नहीं, पर फूड नाइस सी।